أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا ربي زدني علما امين يا رب العالمين جی تو الان یہ اوپر ساری وہ ریویژن ہو گئی کہ معرفہ کیا ہوتا ہے نکرہ کیا ہوتا ہے اور معرفہ کی اقسام کون کون سی ہیں اس کے بعد انہوں نے کہا کہ الان حل هذه التمارین اب یہ تمارین حل کریں تو یہ بھی ہم نے کر لیا تھا کہ تین مثالیں نکرہ کی جی نجمہ دیں کوئی تین مثالیں نکرہ کی نکرہ کی ہوگی رجل کتاب جامع بالکل کوئی بھی تین عام چیز کوئی بھی تین ہو جائے گی ہاں اور ہاتھی ہاتھی ثلاثہ امثلہ لکل قسم من اقسام المعرفہ اقسام میں سے ہر ایک کے لیے تین مثالیں ہر ایک کے لیے جی ٹھیک ہے جیسے اگر اس میں رکھے ہم علم میں رکھے تو محمد اللہ علی بالکل کوئی سے تین نام ضمیر اس میں آنا ہوا انتا بالکل اس میں اشارہ اگر رکھیں تو ہاذا ہاذی لائفہ بالکل اور پھر اس کے بعد اگر مضاف بالمعرفہ رکھیں مضاف الی المعرفہ مضاف الی المعرفہ رکھیں تو قلم قلم المدرسی غرفہ دوبارہ بولیں دوبارہ بولیں قلم المدرسی بالکل ٹھیک ہے ہاں قلم المدرسی ہاں اور غرفہ حامد اور پھر دوسرا اس میں تھا منادا میں تھا منادا مقصود میں تھا یا ولا اس کی دو ہوئی مثالیں اچھا مضاف الی المعرفہ کی ایک اور دے دیں ہاں اس کی ایک اور سیارتی سیارتو کا میری گاڑی آپ کی گاڑی وہ بھی تو مرکب اضافی ہوتا ہے نا اور یہ ضمائر کے ساتھ میں نے اس کو جوڑ دیا میری گاڑی رائٹ تو ضمیر جو یا ہے وہ تو معرفہ ہی ہوتی ہے نا جیسے کتابی ہاں کتابی بالکل بالکل کتابی ہاں ٹھیک ہے اور منادا کی منادا یا ولد یا رجل یا بنت ٹھیک ہے صحیح اور کیا اور اگر یا رجلا یا رجلن یعنی اگر کہیں تو منادا غیر مقصود ہو گیا اور وہ نکرہ ہوگا وہ معرفہ نہیں ہوتا ٹھیک ہے صحیح ماشاءاللہ بالکل ٹھیک بارک اللہ فیکی بہت اچھے سے آپ نے ساری مثالیں دے دی اور ہماری ریویژن ہوگی ساری اقسام کی اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ استخرج من الدرس ما فیہ من المعارف جو معرفہ درس میں استعمال ہوئے ہیں وہ ڈھونڈے اور ہر ایک کی نوع بھی بیان کریں تو یہ ہاں ہم نے درس میں سے تو کر لیے تھے نا ساتھ ساتھ کر رہے تھے ہم ریممبر ہے نا یہ ہم نے سارے کر لیے تھے کہ المسلم جیسے ہے تو یہ معرفہ ہے اور یہ معرفہ معرف باللام ہے نا کر لیے تھے نا درس میں ہم درس پڑھ رہے تھے تو ساتھ ساتھ ہم نے سارے کر لیے ٹھیک ہے آگے جی یہ پڑھیے نجمہ نمبر 5 ہاں ورد فی الدرس یا ولد یا مالک ایہما اکتسب التعریف بالندائی یعنی وارد ہوا ہے درس میں یا ولد یا مالک اور یہ دونوں جو ہیں نہیں درس میں آیا ہے یا ولدو یا مالکو ٹھیک ہے یہ دو لفظ آئے ہیں درس میں ایہما ہما دونوں میں سے ایو کون سا اچھا ایو ہاں ایو کا مطلب ہے کون سا ہاں کون سا ان دونوں میں سے اکتسب تعریف بالندا اس جو یعنی معرفہ بنا ہے ندا کی وجہ سے ندا کے ذریعے ٹھیک ہے یعنی بلایا تو دونوں کو جا رہا ہے نا یا ولدو یا مالکو ندا تو دونوں کو دی جا رہی ہے لیکن کون سا جو ہے وہ کون سا جو ہے بن ندا کے ذریعے وہ معرفہ بنا ہے اکتسب التعریف یعنی اس نے تعریف کمائی ہے یعنی وہ معرفہ بن گیا ہے جی تو یا مالکو تو نام ہی تھا
या वाला दिन या मालिक को तो पहले ही मारिफा था, वो या लगने की वजह से मारिफा नहीं बना क्योंकि नाम था उसका, वो नाम जो था, और आया या था। वलदू कोई सा भी लड़का हो सकता है, लेकिन जब हम बिल्कुल हमने उसको या वलदू किया तो वो जो है बारकल्लाहु फीकी माशाल्लाह। बिल्कुल, तो या वलदू जो है ये इसने निदा की वजह निदा के से ये जरिए मारिफा मारिफा बना है। बनाया। बिल्कुल ठीक है, चले नसीम साहब आगे आप करेंगे। जजाकिल्लाहु खैरन नजमा। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। सवाल नंबर छः। اقرأ الحديث الآتي وعين ما فيه من النكرات والمعارف واذكر نوع كل معرفة عن أنس بن مالك أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم متى الساعة يا رسول الله؟ قال ما أعددت لها قال ما أعددت لها من كثير أعدت ما أعدت لها، أعددت نعم يا ولا جو هي ما أعدت. अच्छा तर्जमा करें जरा, पहले वाली को बता रहे हैं। नहीं दूसरे वाले की। जी, मा अअददत, यानी आपने क्या उसके लिए क्या तैयारी कर रखा है। देखें वो है ना, قَالَ مَتَى السَّاعَةُ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ مَا أَعَدْتَ لَهَا، यहाँ तक तो ठीक है। आगे قَالَ قال ما أعددت، ये फिर वो कहेंगे कि मैंने नहीं किया, अअददत हाँ तो मैंने होगा नहीं। नहीं किया। हाँ एग्जैक्टली, यहाँ पे भी आपने आता कर दिया था ना, तो यहाँ टू होगा। जिसमें आदता कहा था, ये आद तो है। लह मिन कसीर सलातिन वला सौमिन वला सदाकतिन वलाकिन्नी उहिब्बु अल्लाह व रसूलहु قال انت مع من احببت। तो इसमें जो नकरात और मारिफ है वो बताना है। जी, और अगर तो जो मारिफा है तो उसकी वज़कुर नौअ कुल्ली मारिफतिन, और अगर मारिफा है तो उसकी नौ भी बतानी है कि किस किस्म का मारिफा है ये। चले शुरू से करते इसमें हैं। मालिक ये मारिफा है, ओके और ये तो आलम होने ये, की वजह से है। हाँ तो अनस वो मारिफा नहीं है। जी, अनस भी है, अनस भी मारिफा है और मालिक भी है। उसके बाद फिर रजुलन, रजुलन भी मारिफा है। इबन क्या है? जी इबन ये बीच में हाँ, जो अनस और सॉरी अनस और मालिक के बीच में भी तो एक नाउन है ना, ये भी नाउन ही है, ये भी इसम ही है। अच्छा, तो नहीं ये भी है ना? मारिफा है। जी, हाँ इब्न वैसे तो बेटा होता है इसका मतलब, लेकिन ये इब्ने मालिक है, मालिक का बेटा। यहाँ पे ये मजाफ मजाफ ही है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो हम कहें और फिर, हाँ फिर इसको क्या कहेंगे, मुदाफ। मुदाफ इल अलमारिफा। बिल्कुल, अगर ये इब्ने रजुलिन होता, मालिकिन की बजाय रजुलिन होता, तो फिर वो मारिफा ना बनता, क्योंकि रजुल मारिफा नहीं था, तो मुदाफ मुदाफिल है तो वहां पे भी होता है ना। यानी ये ऐसे भी तो हो सकता था ना कि मालिक की जगह पे यानी इब्ने रजुलेन होता, किसी आदमी का बेटा, ऐसे भी हो सकता था ये, लेकिन ये भी मुदाफ मुदाफ इले ही बनता है। लेकिन वो ठीक है मारिफा नहीं बनता, वो नकेरा हो हाँ, जाता है। लेकिन हाँ लेकिन मारिफा नहीं होता, ये मुरक्कब इजाफी तो फिर भी रहता है, लेकिन इसको हम मुदाफ इलेल मारिफा नहीं कहेंगे, क्योंकि वो मारिफा की तरफ मुदाफ नहीं है, वो किसी नकिरा की तरफ मुदाफ है, तो फिर वो खुद भी नकिरा ही रहता है। ठीक है, तो जब इसको हम बताएंगे प्रॉपर के इबन, यानी ये तीनों ये अलग अलग हैं, अनस इबन और मालिक तीनों अलग अलग हैं, तो अनस और मालिक इसमें अलम होने की वजह से मारिफा है ना, जी, और इबन मुदाफ इलल मारिफा होने की मुदाफ वजह से। मुदाफ होने की वजह से नहीं खाली मुदाफ नहीं कहेंगे। मुदाफ इल मारिफा। बिल्कुल, क्योंकि मुदाफ वो अगर किसी नकिरा की तरफ हो जाए तो
ठीक है, हम पूरा टर्म बोलेंगे कि मुदाफ इलल मारिफा है ये इबन। चले आगे जी, तो फिर इसमें रजुलन भी हो गया, सअलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रजुलन क्या हो गया, नहीं बताया इसका आपने। रजुलन रजुलन नकीरा है। बिल्कुल ठीक है, कोई भी आदमी आया। सअलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मारिफा है ना। बिल्कुल, क्यों, नौ कौन सी है इसकी? बिल अलिफ वल लाम। हाँ, तो क्या बोलेंगे उसको, मुअर्रफ बिल्लाम। मुअर्रफ बिल्लाम। मत सआतु या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह भी मारिफा है। ओके, क्यों? इसमें मुनादा मुनादा होने की वजह से। और ये मुनादा मुरक्कब है ये, इसलिए रसूल अल्लाह ही। हाँ, वो तो आप इसका बता रहे हैं कि लाम पे फतह आएगा, रसूल अल्लाह ही आएगा, राइट? जी जी। लेकिन ये अल्लाह क्या है? अल्लाह मारफा है। क्यों? ये मुअर्रफ बिल्लाम है? हाँ, अल्लाह का इसको पर्सनल नेम भी वैसे कहते हैं, है ना, यानी अल्लाह का जाती नाम कहा जाता है। बाकी कहते हैं कि अल्लाह के सिफाती नाम है सारे, और ये अल्लाह, देखिए जो अल्लाह ताला के जो सिफाती नाम है 99, उनमें ये नहीं आता अल्लाह। तो इसको अल्लाह का जाती नाम कहते हैं, और बाकी सारे जो है वो सिफाती नाम है। तो ये इसमें आलम भी इसको कह सकते हैं, और ये मारिफा है। तो रसूल जो है वो भी, ये मुदाफ इलल मारिफा भी हम कह सकते हैं इसको, कि यानी ये रसूल अल्लाह, अगर या ना भी हो तो क्या रसूल अल्लाह, रसूलुल्लाह जो है वो मारिफा नहीं होगा, वो भी मारिफा होगा। ठीक है, और वैसे मुनादा मकसूद है या, तो उसकी वजह से भी ये दोनों ही मतलब मारिफा हो गए। ठीक है, और एक आपने छोड़ दिया, आपने इसको छोड़ दिया, आप आगे चले गए, इसको छोड़ दिया आपने, असात या रसूलुल्लाह से पीछे जो लिखा हुआ है उसको छोड़ दिया आपने। मतसा, ये भी मज़ाफ़ मज़ाफ़ इलैह है क्या? नहीं, अस्सा ये मारिफा है। हाँ, अस्सा मारिफा है। क्यों मारिफा है? मुअर्रफ बिल्लाम है। मुअर्रफ बिल्लाम है, ठीक है। तो एक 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 ध्यान से करते जाना है, इसी तरह अगर एग्जाम में आ जाए तो ये छूट जाएगा, फिर उसके नंबर कट जाएंगे आपके। यानी सारे अस्मा देखने हैं आपने, ठीक है। मारिफा और नकिरा जो है वो अस्मा होते हैं ना, तो देखें ध्यान से देखें, जो जो भी इस्म आएगा या तो मारिफा होगा या नकिरा होगा, उसको छोड़ना नहीं है आपने, ध्यान करते जाना है। अच्छा, आगे चले। कौला कौला मा अअदत लहा, तो इसमें तो नहीं है ना कुछ, इसमें कोई इस्म नहीं है। ठीक है, आगे चले। قال ما أعددت لها من كثير من كثير يا كثير يا نكرة है। ठीक है, आगे। इसके बाद सलातिन भी नकिरा है। सोमिन भी नकिरा है, और सदाकतिन भी नकिरा है। ولكني أحب الله ورسوله। यहाँ पे फिर अल्लाह जो है ये मारिफा है। और फिर इसमें अलम कह देंगे ना, कि उसकी कसम भी बतानी आपने, क्यों मारिफा है। हाँ, अलम होने की वजह से। जी, आगे। قال انت ما احببت, फिर छोड़ दिया आपने, फिर छोड़ दिया आपने। ورسول, अच्छा, ورسوله, इसमें रसूल हो, अच्छा ये इसमें जमीर है, जमीर की वजह से। जी हाँ हाँ, पहले बताइए मारिफा है या नकिरा है? मारिफा है। मारिफा है, क्यों मारिफा है आप बताइए।
ज़मीर की वजह से. अच्छा क्या मतलब? ज़मीर मुज़ाफ इल जी जी बिल्कुल ठीक. हाँ बिल्कुल ठीक, मुज़ाफ इल मारिफा. इल मारिफा क्योंकि ज़मीर जो है ये मारिफा होती है तो उसके साथ मुज़ाफ बना हुआ है वो. ठीक है ना, बिल्कुल ठीक आप कर रहे हैं. हाँ तो यानी ये ज़मीर रसूलहु उसका रसूल, ये मुदाफ मुदाफिल है. जब भी ज़मीर किसी नाउन के साथ जुड़ती है ना, किसी इस्म के साथ जुड़ती है, ठीक है, ये हमने उस दिन पिछली क्लास में बात की थी ज़मायर की, यहू हो गया, यहा हो गया, राइट, का कुम, ये सारे ज़मायर जो हैं ये या तो जुड़ते हैं इस्म के साथ या जुड़ते हैं फेल के साथ. ठीक है, तो फेल के साथ जुड़े तो फिर क्या बनते हैं? फेल के साथ जुड़े तो मुझे मिसाल भी याद है, मैंने ये मिसाल दी थी, गौरब तू हू फॉर एग्जाम्पल, गौरब तू, ये गौरब, गौरब तू, ये क्या है? उसने, गौरब उसने मारा, यानी उसमें भी जो जमीर हुआ की जमीर है वो उसमें. नो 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 नो, देखें दरब तू इसके क्या मानी है, दरब तू, हाँ वो तो ठीक है, आप वो बात ठीक कर रहे हैं, दरब तू या दराबा. चले मैं दरब तू नहीं लेती, मैं दराबा ले लेती हूँ, एक मिनट. हाँ इस तरह से है, या दराबा, हाँ ऐसे कर लें, चले दराबा. हाँ इसका क्या तर्जुमा है? उस एक मर्द ने उस एक औरत को मारा. ठीक है, तो अब जो दौराबा था ये तो फेल है ना, और फेल के साथ ये हा की जमीर एक्स्ट्रा जुड़ी हुई है साथ, इसको जमीरे मुत्तसिल कह रहे हैं हम यहाँ पे. तो वो क्या बनी है जमीरे मुत्तसिल? उस एक औरत को मारा आप कह रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वो मफ़ऊल है, मफ़ऊल बनी है. तो जब भी ये रूल है कि जब भी वो, तो वैसे जो वर्ब तू में हमने बात की थी ना, मैंने एक्स्ट्रा एक जो बात की थी कि अगर वर्ब तू या दरबता आए, राइट, वर्ब तू या दरबता या दरबती, राइट, इसकी हमने बात की थी और हमने कहा था कि इसको भी ज़मीर मुत्तसिल कंसिडर किया जाता है क्योंकि रूट वर्ड तो दौद रौबा ही है ना, रूट वर्ड तो वही है, ये भी कुछ एक्स्ट्रा ही है था, तो ये ज़मीर है, ठीक है, जो कि मफ़ऊल को शो करती है, मैंने मारा, तुमने मारा, उस तुम एक औरत ने मारा, तुम एक मर्द ने मारा, दरबता दरबती है ना, तुम एक मर्द ने, तुम एक औरत ने, या मैंने मारा, तो ये मैंने तुमने ये क्या है, ये फाइल है, ये काम करने वाले हैं, है ना, तो ये उसकी जमीर है, इसको भी जमीर मुत्तसिल कहा जाता है. लेकिन ये अलग से तो अटैच नहीं होती ना, इसको आप नहीं, नहीं. इसको आप निकालेंगे तो हाँ, तो इसलिए जो ये हु या हा जो अलग से अटैच होने वाले ज़मायर है ना वो फिर वही होंगे, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, और छोटी या उसके लिए मुतकल्लिम के लिए, और नून अलिफ ना जमा मुतकल्लिम के लिए, ये सारे ज़मायर हैं. तो ये ज़मायर मुत्तसिला होते हैं, अटैच होके आते हैं, तो अटैच जब होंगे तो या तो किसी वर्ब के साथ अटैच होंगे या किसी नाउन के साथ, किसी इस्म के साथ या किसी फेल के साथ. तो जब फेल के साथ अटैच होते हैं तो क्या बनते हैं हमेशा? फेल के साथ अगर जुड़े तो वो ये फेल के साथ जुड़ा हुआ ना, वारबहा जी, तो मफ़ऊल, मफ़ऊल फेल के साथ मफ़ऊल, बस आप हमेशा याद रखें फेल तो मफ़ऊल, फेल के साथ है तो मफ़ऊल. और अगर यही किसी नाउन के साथ, किसी इस्म के साथ अटैच हो जाए, फॉर एग्जाम्पल हा मैं रहने देती हूँ ऐसे, लेकिन मैं यहाँ पे इस्म कर देती हूँ, मैं कह देती हूँ किताबु हा, हा हा ज़मीर वही है, लेकिन मैंने कहा किताबु हा, तो फिर क्या बन गया ये? तो फिर ये मुज़ाफ़ इलैह, हाँ हा मुज़ाफ़ इलेही बन गया किताब का. ठीक है, बस यही बात याद रखनी है हमने. तो अब ये और जब और मुदाफ, अब ये हा जो है हमें पता है कि ये मारिफा है क्योंकि ज़मीर है, सारे ज़मायर मारिफा होते हैं. सही.
तो हा हो या यहाँ पे अभी हुआ है, इस केस में यहाँ पे हुआ है जो हम देख रहे थे, रसूला हु को हम डिस्कस करने की कोशिश कर रहे थे। तो ये हु जमीर है, जमीर हमेशा मारिफा होती है और रसूल उसके साथ अटैच हुआ हुआ है जी, तो फिर ये क्या बन गया, रसूला हु, ये मुदाफ इलल मारिफा। बिल्कुल, ये वाला टर्म हम बोलेंगे, ये मुदाफ है, मुदाफ इलल मारिफा है, इस वजह से ये मारिफा है। ठीक है, अल्लाह अल्लाह भी मारिफा है लेकिन वो इसमें आलम होने की वजह से है, और रसूला हु भी मारिफा है लेकिन वो किस वजह से मारिफा है, मुदाफ इलल मारिफा। हु मुदाफ ऑलरेडी मारिफा है तो उसकी वजह से रसूल भी मारिफा हो गया। चले ठीक है, आगे चलते हैं जी। قال انت مع من احببت, यहां पे क्या है, مع من احبب, यहां احببت है क्या, नहीं आप, आप मुझे लगता है सवाल भूल गए हैं, सवाल क्या था हमारा, ऊपर चले जाएं वापस सवाल देख लें। मारिफा और नकिरा पहचानना है तो इसमें हाँ नहीं जी, है। तो मारिफा या नकिरा फेल में से पहचानते हैं या इस्म में से, इस्म में से तो अंता होगा, क्या है अहबब का इस्म है, अंता होगा फेल है तो फिर आप अहबब का कह रहे हैं। हाँ जी हाँ माशाल्लाह, ठीक है, बारकल्लाहु फीकी शबाना, शबाना ने पहचान लिया, वो कह रही अंता होगा, अंता जमीर है ना। ठीक है नसीम साहब जी जी, क्या हुआ, इतनी छुट्टियां हो गई तो थोड़ा डिटैच हो गए हैं क्लास से, थोड़ी सी तबीयत नासाज मेरी, इसलिए हो सकता है। अच्छा, अल्लाह ताला सेहत कामिल आजिल अता फरमाए आपको। ठीक है ठीक है, तो अंता है ना जमीर, तो फिर इसमें जमीर, तो यही इसमें हमारा वो शाहिद है, हाँ मारिफा है, और क्यों मारिफा है कि इसमें जमीर है, ये उसकी कैटेगरी है। ठीक है आगे है, हवल हवल कुल कुल नकरत मिम्मा याति इला मारिफतिन बितरीकत بالطريقة المذكورة أمامها يعني جو اس نکرہ کو کل حول تحویل کریں بدل دیں ہر نکرہ کو معرفہ کی طرف جس طریقے سے یعنی ذکر کیا گیا ہے اس کے سامنے رائٹ تو نمبر ون انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ سیارہ اور اس کے سامنے کیا لکھا ہوا بالاضافہ اس کو آپ نے معرفہ بنانا ہے سیارتن ہے چلیں ٹھیک ہے سیارتن وہ تنوین ڈالی نہیں ہوئی انہوں نے کہا کہ اس کو اضافت کے ساتھ اس کو معرفہ بنائیے چلیں تو سیارتک یا سیارتی بالکل سیارتہا سیارتہ کسی بھی چیز کے ساتھ اس کو اضافت دیتے ہیں سیارت المدرسی ہے نا بس اس کو مرکب اضافی بنا دینا کوئی ساتھ میں اضافت اس کی جوڑ دیں چاہے کسی ضمیر کی جوڑ دیں چاہے کسی خاص نام کی اگر میں اس کو کہوں سیار اگر میں اس کو کہوں سیارت مدرسن سیارت مدرسن تو یہ ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا نسیم صاحب جی جی کیسے سیارتن سیارتن نہیں ہوگا نا سیارت نہیں تو میں نے تن نہیں کہا سیارت تو ہی کہا ہے دیکھیں سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے میں لکھ رہی ہوں سکرین پہ کہ نہیں شو ہو رہی اچھا ہاں تو میں نے سیارت تو لکھا ہے نا ایک تن دوما لگایا سیارت مدرسن کیا یہ ٹھیک ہے جی جی ٹھیک ہے یہ معرفہ بن گیا بن گیا ریئلی ریئلی نہیں واقعی طبیعت خراب ہے آپ کی کون بتائے گا کوئی بھی بتا دے جلدی سے نہیں یہ نکرا ہے نا المدرسی ہوتا تو پھر اس کے ساتھ بنتا ہے نا جی نسیم صاحب کیا بتایا انہوں نے سیارت المدرسی ہوتا تو معرفہ ہوتے تو نکرا ہے صحیح کیوں نکرا ہے کیونکہ مدرسن نکرا ہے جی جی مدرسن نکرا ہے میں نے اس کو نکرا رکھا ہے میں نے اس کو تنوین لگائی ہوئی ہے تو کسی بھی مدرس کی کوئی بھی گاڑی تو وہ کہاں سے خاص ہو گئی پھر
ठीक है, तो इसीलिए यही बात मैं बार बार इसको शेख साहब ने इसे बहुत जोर दिया था, लोगों को बड़ी मुश्किल से समझ आई थी, क्योंकि बस मुदाफिल अल मारिफा पड़ा, बस ये भी देखते हैं अच्छा जहां भी मुरक्कब इजाफी बन गया वो मारिफा बन गया, नहीं हर जगह नहीं बनेगा मारिफा, अगर ये जो मुदाफिल है वो मारिफा होगा तभी मारिफा बनेगा ना उसकी वजह से, उसके साथ इजाफत की वजह से, ठीक है। तो अगर मैं इसको कहूंगी सैयारतुल मुदर्रिसी, राइट, ये मैं नहीं तनवीन नहीं लगाऊंगी, अलिफ लाम लगा के इसको मारिफा बनाऊंगी सैयारतुल मुदर्रिसी, तो फिर ये मुदाफिल अल मारिफा बनेगा, क्योंकि मुदर्रिस मारिफा है तो फिर ये भी मारिफा हो जाएगा, ठीक है। या फिर वो इस तरह भी हो सकता है कि आप सैयारती कर दें, सैयारतु का कर दें, सैयारतुहू कर दें, कोई भी मारिफा लगाएं उसके आगे, मारिफा की इजाफत दें, चाहे जमायर में से मारिफा उठा लें या फिर नाउन्स में से मारिफा उठाएं, तो फिर वो बनेगा, ठीक है। चलें आगे, चलें जी रसूल, इसको कैसे करना है? बितहलियतिहा बिअल, अलिफ के साथ क्या इजाफत करनी है? तहलील क्या है? नहीं तहलील नहीं, हल्ला यानी वाकया होना, उस पे अलिफ लाम वाकया हो जाए। अच्छा अच्छा, तो रसूल बैतुर रसूली, नहीं रसूल के बाद लगाना है, नहीं अलिफ लाम कहाँ लगता है, मैंने कर भी दिया अर रसूल, अर रसूल हो सकता है, बिल्कुल खत्म खलास, बस अर रसूल मारिफा बन गया, मारिफा अच्छा, बनाना अच्छा। है उन्होंने कहा हर नकिरा को मारिफा बनाइए, मारिफा बन गया। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं इजाफत उसके तरफ कर रहा हूँ, इजाफत ऊपर वाले के साथ था बस, बिल्कुल उन्होंने कहा सबके सामने जो लिखा है उस तरह उसको बनाइए, तो इसके सामने इजाफत लिखा तो इजाफत के साथ बनाया, इसके सामने लिखा है कि अलिफ लाम लगा के बनाए तो अलिफ लाम लगा के बना देंगे। सही सही, नहीं मुझे लगा अलिफ लाम लगा के फिर इजाफत लगानी है इसके में, नहीं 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 नहीं, चलें आगे। इसी तरह उस्ताद है बिन निदा अगर कहेंगे तो या उस्ताद, बिल्कुल निदा के जरिए बनाना है तो या उस्ताद हो गया, बिल्कुल ठीक है। चले इस्तखरिज मिन अद-दर्सी मिसालैन लिल मुदाफ इलल मारिफा, जी समीना आप करना चाहेंगी, मैं दर्स खोलती हूँ आपके सामने। जी जी और मैंने कहा आप करना चाहेंगी? हाँ चले ट्राई कर लेते, मुदाफ इलल मारिफा की दो मिसालें ढूंढनी है, यहाँ से किए खुला हुआ दर्स है सारा ये। चले ओपन है, कोई भी बता दे, सबके लिए ओपन है, ओपन कैटेगरी, कोई भी क्लास में से बता सकता है। शाबाश जल्दी से, टाइम कम रह गया हमारे पास, मुझे तो इसका नहीं समझ नहीं, एक मिनट क्या है, बाकी लोग भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जल्दी से, शाबाश। अम्मा इस्मों का मतलब मुदाफल अल मारिफा, बिल्कुल हाँ बिल इस्मों का, खाली ना खाली इस्मों का, इस्मों का जी जी, हाँ, क्योंकि इस्म जो है इसम एक नाउन है ना, इसम है, इसम एक इसम है जी, और उसके साथ हमने का की इजाफत कर दी, तो ये का जो होती है क्या होती है, मारिफा होती है जमीर, तो बस ये मुरक्कब इजाफी बन गया, इजाफत कर दी हमने मारिफा की तरफ, तो मुदाफिल अल मारिफा की पहली मिसाल होगी, माशाल्लाह बिल्कुल ठीक, एक्सीलेंट। चले और एक और बताए, जी नजमा आपने माइक खोला है जी, खदियतुल आलमी कहाँ पे? अच्छा वो मुझे नहीं नजर आया, नहीं नहीं वो तो मैंने लिमिटेड सी स्क्रीन खोली हुई है, हाँ, अच्छा, उसमें नहीं नजर आई कोई भी, हाँ। समीना, एक हाँ, मैं अपनी बुक देख रही हूँ, व्हाट डज इट मीन इस्मी, इस्मी ये बिल्कुल ये भी मेरा, हाँ, ये भी है ना, इस्म का अगर मुदाफिल अल मारिफा है तो इस्मी भी तो मुदाफिल अल मारिफा है,
है ना? जी बिल्कुल। अच्छा बिल्कुल। और अगर एक हम यहाँ पे नीचे आ जाएं, इधर आइए जरा, एक मिनट, अल वलदु अल अशिया, यहाँ पे आ जाएं, क़ीमतुहा, क़ीमतुहा, ठीक है, क़ीमतुहा, उसकी कीमत है ना, ठीक है, जी जी अच्छा ठीक है, आपने दूसरा पेज खोला हुआ है, ठीक है ठीक है, हाँ मैंने वो आपने दूसरा, हाँ दूसरा, ठीक है ठीक है, पहला पेज भी अगर देख लें हम तो कौन सा आपने बोला था? मैंने बोला था आखरियतुल आलमी, ये मदाब इलल मारफा, खरीतातुल आलमी, खरीतातुल, खरीता मैप, और आल अल आलम अलिफ लाम लग के मारिफा बना हुआ है, तो इस वजह से वो ये खरीता भी मारिफा हो गया, बिल्कुल ठीक है, सही है। और आगे हाजिरी लशिया ई, नहीं, नहीं ये तो वो है हाजिरी लशिया, ये तो हाँ, ये नहीं, ये मुशारु ने लाया, मुरक्कबे इशारी है जी, मुरक्कबे इशारी, ठीक है। अच्छा, और वमिथालैनी लिल मुदाफ इलल नकिरा, उन्होंने कहा दो मिसालें मुदाफ इलल मारिफा की बताइए और दो मिसालें मुदाफ इलल नकिरा की बताइए। वापस चलें फिर उसी में, हाँ तो मुदाफ इलल नकिरा की क्या मिसालें हैं? मुदाफ इलल नकिरा की इक्लामु हिब्रिन हो सकती है, बिल्कुल, अकलामु, अकलामु हिब्रिन, स्याही वाले पेन, तो हिब्रिन तनवीन लगी हुई है, कोई भी सी भी स्याही की बात हो रही है, और अकलामु जाफतिन, जाफतिन ये भी हाँ, और बिल्कुल ये नीचे भी है, कलम और रसासिन भी लिखा, हाँ कलम और रसासिन, ठीक है। दा वरकिन, वरक वाली, हाँ दा मुदाफ है और वरकिन मुदाफ इलैह है, यानी वर्क वाली, पेपर्स वाली, लाइन वाले पेपर वाली, दा वरकिन मुसत्तरिन, ठीक है चलें सही हो गया। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी से पहचान हो गई है कि मुदाफिल अल मारिफा क्या है और मुदाफिल अल नकीरा क्या है, ठीक है ना। सलासत अमसलतिन लिस्मिल फाइल मुश्तक मिन अल फिल सुलासी मुजर्रद, सुलासी मुजर्रद से जो फाइल इस्मुल फाइल बने हुए हैं वो ढूंढने हैं। अच्छा हाँ, दरस में से सुलासी मुजरद से इस्मुल फाइल, जी इस्मुल फाइल याद है आप? कतबा कातिबुन, हाँ जी जी हाँ जी, कहाँ पे है ये? कातिबुन पहले पेज पे, नहीं मैं तो नहीं इसमें अभी देखती हूँ, लेकिन मैं वैसे इस्मुल फाइल का ही याद करती थी। अच्छा हाँ हाँ हाँ, जैसे मालिकुन भी था ना, मालिकुन भी था ना, मालिकुन भी कहा था ना आपने, मालिकुन क्या क्या मालिकुन का नाम है, नाम वो तो इसमें अलग है। अच्छा नहीं, इस्मुल फाइल कैसे है वो? इस्मुल फाइल, अच्छा हाँ मेरा ख्याल है कि मलक, मालिकुन यानी मिल्कियत रखना, मिल्कुन जो इसका वर्ब है वहां से बना हुआ, बिल्कुल ठीक है, वो इसमें इसमें आलम के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, लेकिन वो मालिक और साहिब, देखिए साहिब भी फाइल के वजन पे है, साथ रहने वाला, मालिक मिल्कियत रखने वाला, बिल्कुल ठीक है, तो ये दोनों हो गए इस्मुल फाइल, साहिब भी है और मालिक भी है, दोनों हैं। सबको क्लियर है ना, बाकी लोगों को भी? नहीं क्लियर तो बता दें, क्योंकि मुझे अब यही फिक्र है कि यहाँ से अब हमारे जो दर्स नंबर 7 से तो हमारे एग्जाम वाले दर्स हैं, अब इसमें कुछ डाउट रह गया तो फिर फायदा नहीं होगा सारी मेहनत का। अच्छा, और मसालन लिन नसबी, निस्बत की मिसालें, मिसालन एक मिसाल, निस्बत की मिसाल, नसबी जी, यानी निस्बत क्या होती है कि यानी
किसी कंट्री से बिलोंग करना, ठीक है, उसकी निस्बत किसी इलाके से, किसी जगह से करना, तो है यहाँ पे कोई हमारे उसमें आया भी मिसाल? लग तो नहीं रही इसमें, सबक में तो नहीं लग रही। हाँ तो फिर नहीं होगी तो सही, वैसे फिर क्यों उन्होंने वरना कहा हुआ है? पहले सबक में पढ़े थे ना हम, जैसे ना हिंदी यूनाना पाकिस्तानी यून, ऐसा पिछले सबक। हाँ हाँ यही है ना, नसब तो यही है, लेकिन यहाँ सबक में कोई आया हुआ इस तरह का? मेरे ख्याल से नहीं है इसमें, नहीं है इसमें तो नहीं। तो फिर उन्होंने क्यों दिया हुआ है सवाल? अच्छा बहरहाल नसब का मतलब यही है कि यानी वो किसी किसी की तरफ निस्बत करना, और ज्यादातर जगह की तरफ ही होती है। वो उसका नक्शे का बताया था ना उन्होंने, इस्लामी शायद इस टाइप का कोई था, इस्लामी क्या वो इस्लामी होएगा, इस्लाम मतलब अल आलम अल इस्लामी, ये इस्लामी ये मतलब ऐसे ये भी। हाँ वैसे तो उसी वजन पे आ रहा है। हाँ जैसे अगर मैंने कहना है कि मैं पाकिस्तानी हूँ, ठीक है, तो मैं कहूँगी पाकिस्तानी यू या पाकिस्तानी या, यानी फीमेल के लिए पाकिस्तानी या बोलते हैं और मेल के लिए पाकिस्तानी यू बोलते हैं। अल इस्लाम, हाँ अल इस्लामी यू लग तो यही रहा है, क्योंकि ये उसी पैटर्न पे है, उसी वजन पे है। निस्बत बतानी हो ना तो इसी तरह से बताई जाती है। क्या ख्याल है? लिख लेते हैं वैसे इसको भी, फिर इंशाल्लाह पूछ लेंगे। चलें आगे चलते हैं फिर, ठीक है। फिलहाल हम यही इसको कर रहे हैं क्योंकि ये निस्बत ही है कि वो इस्लाम, यानी इस्लामी दुनिया, मुस्लिम वर्ल्ड का जो वो बना हुआ नक्शा वही है मुराद इससे। और क्या है? बस मेरा खाला टाइम हो गया है, फिर इंशाल्लाह इसको कल कंटिन्यू करते हैं। दो तीन छुट्टियां आ गई ना, बीच में वीकेंड भी था, और वो भी तो ऐसे लग रहा था जैसे डिस्कनेक्ट हुआ है मैं, कुछ भी याद नहीं। अल्लाह हू अकबर। चले इंशाल्लाह यहाँ से हम अगले एक्सरसाइज से फिर कल करेंगे, और फिर हो सका तो अगला लेसन शुरू कर लेंगे इंशाल्लाह। अच्छा एक चीज मैं जरा थोड़ा सा बताना चाह रही हूँ कि जी, मैंने थोड़ा नोट किया हुआ था क्वेश्चन नंबर जो था इसमें, क्वेश्चन नंबर 6 जो था, हदीस जो थी ना अनस बिन मालिक की जो हदीस थी, जी जी, तो इसमें थोड़ा सा मैंने ये नोट किया हुआ था कि जैसे उहिब्बु है तो उहिब्बु में अना की जमीर छुपी हुई है, ओके, ठीक है, और काला में हुआ की जमीर छुपी हुई है, ठीक है, और मन अहबबता जो है तो मन जो है वो इसमें मौसूल है, ठीक है। अच्छा हाँ, ये चीज, हाँ हाँ अच्छा, तो इसमें मौसूल जो होते हैं ना सारे, ठीक है, बारकल्लाहु फीक की नजमा, वो भी मारफा होते हैं ना, वो भी मारफा होते हैं। हाँ ऊपर भी जैसे खाला जो भी गुजरा वो भी जैसे इसमें ये मैंने किया हुआ था, तो लहा में भी जो है वो नहीं, ये अहबबता में भी है ना, ता की जमीर है ना अहबबता में भी। सही, तो उस टाइम मैंने रोका नहीं कि आगे चले गए थे, बाद में मैंने, अच्छा ठीक है, मैंने कहा बाद में फिर बता दूंगी। ओके ठीक है, तो यानी हाँ, मन जैसे आपने कहा ना मन अहबबता, तो मन यहाँ हाँ, पे सवाल के माने में नहीं हो रहा, बल्कि मन यहाँ पे इसमें मौसूल के तौर पे इस्तेमाल हो रहा ना, जिसको हाँ, तो इसमें मौसूल भी मारिफा होते हैं, तो ये उसकी कैटेगरी है। बिल्कुल ठीक है, इसमें मौसूल होने की वजह से ये भी मारिफा है। और वलाकिन्नी ये भी, किन्नी ये भी होएगा? नहीं, इस वलाकिन्नी क्या, वलाकिन है ना, वलाकिन के साथ वो छोटी आ की जमीर जुड़ी हुई है। हाँ तो किन, लाकिन्ना ये इसम की कैटेगरी तो नहीं है ना, इसको क्या कहते हैं हम, मुशब्बह बिल फेल कहते हैं इनको, है ना, इन्ना अन्ना का अन्ना लाकिन्ना लअल्ला लईता, ये सारे जो होते हैं ये मुशब्बह बिल फेल कहते हैं ना इनको,
लेकिन नून छोटी है वो जो लगी है जो है वलाकिनी और मेरे लिए जैसे तो इस्म के साथ तो उसकी इजाफत है ना. देखें बिल्कुल ठीक है कि ये छोटी या की जमीर लगी हुई है, लेकिन जब ये छोटी या की जमीर किसी इस्म के साथ जुड़ेगी ना तो फिर वो मुरक्कबे इजाफी बना के यानी ये फिर वो बनेगा. खाली या की जमीर तो मारिफा है ही, लेकिन ये यानी या तो आप उसको सेपरेट करके बताएं कि या की ज़मीर यहाँ पे मारिफा है, वलाकिन्नानी ये मुकम्मल इसको हम मुरक्कबे इज़ाफ़ी नहीं कह रही है ना, तो कह रही है ना नज़्म लहा, लहा पे भी एग्री नहीं किया. अच्छा लहा में भी ल तो सिर्फ हर्फ है ना, तो ये कौन सी कैटेगरी है? खाली हा जो है नून छोटी है नी कोई कर लेते हैं फिर उसको. हाँ नी मतलब हो हाँ खाली हा और खाली या इस तरह से हम कह सकते हैं, लेकिन लहा पूरा यानी ला किसी वजह से वो मारिफा नहीं है. ठीक है यानी मुरक्कबे इजाफी नहीं बनता ना. जैसे यही हा के साथ अगर मैं किताब जोड़ दूं, रसूल जोड़ दूं, कुछ ऐसा कर दूं राइट, तो फिर तो वो रसूल या वो किताब वो भी मारिफा बन जाएगी ना हा की वजह से. लेकिन ल हमने इस तरह ये मुरक्कबे इजाफी नहीं है ये, क्योंकि वो इसम ही नहीं है. ला जो है वो इसम ही नहीं है, हर्फ है वो. इसी तरह लेकिन इसम ही नहीं है. ठीक है तो इसलिए हम उसको वो नहीं उस कैटेगरी में लेके आते. ठीक है जज़ाकअल्लाह खैर नजमा. चले इंशाल्लाह फिर कल मिलते हैं. सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक व नतूबु इलैक. रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम. आमीन या रब्बल आलमीन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह.